आज हम बनाएंगे झटपट आलू के पराठे। सबसे पहले उबले हुए आलू, हरा मटर, लहसुन अदरक का पेस्ट, धनिया के पत्ते, हरी मिर्च, प्याज, इसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल के इसे अच्छे से मिलाकर इसके गोल गोल गोले बना लेंगे। अब हम एक लोई लेंगे, उसे अच्छे से बनाकर उसमें इस गोल गोल लड्डू को रख लेंगे। उसके बाद अच्छे से बेल के इसको पैन में अलट पलट के दोनों तरफ से सेक के अच्छे से इसको बना लेंगे। सभी पराठों को हम ऐसे ही बना लेंगे। हमारी गर्मा गर्म पराठे खाने के लिए रेडी हैं।